किसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, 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 इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, किसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, किसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, किसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, किसे कहते हैं हिप। शुरू किया मैंने एज ए म्यूजिक डायरेक्टर, आज मेरे यार दोस्त बड़े बड़े एक्टर, वैसे बॉलीवुड में आती रोज पिक्चरें, सुपर हिट पिक्चरों का यो एक्स फैक्टर, ये मैं नहीं कहता वो खुद यही मानते, कोयले की खान में हीरे को पहचानते, मिडिल क्लास बॉय आज सुपरस्टार है, चार्टर्ड में घूमे और 4 बड़ी कार है। इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, बेटे इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, इसे कहते हैं हिप हॉप।